सो गाइस आप लोग अभी देख सकते हैं, पहले जब मैं हेड खोला था तो कैसा इंजन था, अभी कैसा है। बिल्कुल ही चमक रहा है, लाइट मार रहा है भाई। तो इसके पीछे बहुत ही मेहनत करना पड़ा, बहुत ही घिसाई हुआ है रैक पेपर से और ये ग्लेंडर से। ये देख सकते हैं इसका ब्रश 4 पीस ख़त्म हुआ, इसको घिसाई करते करते देख सकते हैं चमक रहा है बिल्कुल इंजन। जब मैं खोला था तो आप लोग देखें कैसा था और अभी कैसा है, बिल्कुल एकदम देख सकते हैं। देखो पहले कैसा था और अभी लुक कैसा है, एकदम पेंट उंट मैं मार दिया हूँ एकदम।
घिसाई मजाई कर के। तो ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा ये इंजन का सफाई ज़रा कमेंट करना आप लोग। सही घिसाई मजाई हुआ है कि नहीं, आप देख सकते हो। ओके, मास्सलाम।